हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रेशमा नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। इश्क है या कुछ और ये तो मुझे पता नहीं, इश्क है या कुछ और ये तो मुझे पता नहीं। दिल को जी सुकून मिले कि दिल को जो सुकून मिले वो किसी और से नहीं। हाँ मेरी जान, वो किसी और से नहीं।